मेरा हाल बुरा है जाना तुम कैसी हो मैसेज करना। मेरा हाल बुरा है जाना तुम कैसी हो मैसेज करना। सर्द रातों में हमारी लंबी बातें, फिर घर वालों की आहट पे तुम्हारा हड़बड़ाहट में फ़ोन रखना। और सारे जहाँ की लड़कियों से हमें क्या मतलब, इस पागल लड़के को तो सिर्फ तुम्हारा है बनना। भूल के भी ना किया करो ये बिछड़ने की बातें। टूट जाता हूँ मैं, आंखों से बहने लगता है झरना। मेरी आशिकी अब तुम ही हो।